अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है? सब ठीक ठाक हैं। उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग खैरियत से होंगे, फिटफाट होंगे। आजकल कोरोना डिसीज़ भी चल रहा है, तो इस हवाले से भी सबको मैं यही कहूँगा कि अपने घरों में रहें, बाहर बिल्कुल ना निकलें। तो और ज़रूरत के तहत जस्ट बाहर निकला करें, और जो है ना लोगों में मिलना जुलना थोड़ा सा कम कर दें, तभी आप इससे बच सकते हैं। बाकी अल्लाह ताला सबको अपने हिफ्ज़ मान में रखें। तो दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा कि जावा फिंच जो सी है, या फिर आजकल फिंचिस का ट्रेंड चला हुआ है, इस हवाले से मैं आपको बताने लगा हूँ कि इनकी जो ब्रीड है वो कैसे आप ज़्यादा ले सकते हो। और फिंचिस के अलावा आजकल ट्रेंड चला हुआ है, जैसा कि आप सब जानते हैं कि ये गोल्डन फिंच हो गई, लुटिनो फिंच हो गई, ब्लैक चिक हो गई, वाइट चिक हो गई, जावा हो गई, मतलब हर किस्म की जो चिड़िया है, इसका दौर आ गया दोबारा से, कोई 8-9 साल बाद। तो हर बंदा यही लगा रहा है, जितना भी शौकीन बंदा है वो सारा जो सा ना अपने बजरी या बर्ड से जो सा ना फिंचिस पे शिफ्ट हो रहा है। इस हवाले से मैं आपको आज बताऊंगा कि जो सा ना फिंच की ब्रीड कैसे ज़्यादा ली जा सकती है, और इनके लिए खाने में क्या बेहतर होता है। तो आप सब जानते हैं कि जावा फिंच जो सा है, बेसिकली जो इनको दाना डाला जाता है, सीड डाले जाते हैं, वो कनेरी सीड डाली जाती है, फिर कंगनी डाली जाती है, देसी, गोल, लाल कंगनी। उसके अलावा आप इनको चोना डालते हो, राइस सीड डालते हो, तो ये सब काफ़ी कॉस्टली पड़ जाते हैं। तो अच्छा दोस्तों, तो सबसे पहले तो आपने करना क्या है, ये मेरे लव बर्ड का एक केज है। इसमें जो नीचे सारी वेस्टेज पड़ी है, दाने का ज़ाया होता है, बीच में इनके गंद भी होता है, वेस्टेज भी होती है, तो ये हम लोग क्या करते हैं, फेंक देते हैं। तो आज जो सा ना मैं आपको बताऊंगा कि इसी से हम जो सा ना वो लार्वा बनाने वाले हैं। ये आपके जो सा ना अब काम आएगा। अब आपने आज से ही इसको फेंकना नहीं है। सबसे पहले तो जो सा ना हम इसको वेस्ट को जो सा ना एक कंटेनर में भर लेते हैं। ये देखें, इसमें आप देख रहे हैं, इसमें बाजरा भी होगा, सीड, हल्का हल्का सीड भी होगा, या ये बाजरे का गंद है, पाउडर है, ये जो भी है, इसमें इनकी बिठे भी हैं।
ये सारा कुछ जो सा ना आपने ले लेना। मैं एक कंटेनर ले लूँ, मेरा रेडी हो गया। ये अब हम इसमें वाटर ऐड कर रहे हैं। पानी आपने इतना डालना है कि ये अच्छी तरह से डीप हो जाए, ठीक है। इसको थोड़ा सा हाथ से जो सा ना वो कर लेते हैं। लो जी, ये आ गया कंटेनर। इसको मैं अब एक बर्तन में डाल रहा हूँ। सारा वेस्टेज आप कोई भी घर में पुराना सा बर्तन ले लें जो आपके यूज़ में नहीं है, या कोई बाल्टी ले लें, टप ले लें, आप उसमें जो सा ना इसको डाल दें। ये हमने डाल दिया। अब जो सा ना अब हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा वाटर, और इस तरह से हाथ से जो सा ना सारा इसको डिप कर दें। जो भी गंद है आपका वेस्टेज इस अच्छी तरह जो सा ना ये सोक कर ले। पानी जो सा ना सारा ये चूस लेगा। इतना आपने पानी जो सा ना इसको लगाना है, देखना ये। ठीक है, ये हमने लगा दिया इसको पानी। अब हम इसको ज़रा थोड़ा सा रख देंगे कोई 10-15 मिनट, ताकि जो है ना ये अच्छी तरह पानी चूस ले। अच्छा, इसमें होता पता क्या है बेसिकली, हम टेक्निक क्या है ये, अब ये पानी डालने का मकसद ये होता है कि ये पानी जब चूसता है ना तो ये इसमें जो बीठे होती हैं ये गीली हो जाती हैं, और इसके बाद इनमें से आती है स्मेल। जो स्मेल होती है गंदी स्मेल, ये ब्लैक शोल्डर फ्लाई जिसे हम कॉमन मक्खी कहते हैं, इनको बड़ा अट्रैक्ट करती है इसकी स्मेल जो है ना। तो इसकी स्मेल की अट्रैक्शन से जो है ना वो इस पर आती हैं और आकर अंडे देती हैं। अंडे देंगी, अंडों में से फिर लार्वा निकलता है। लार्वा जो है फिर वो आप जो है ना वो अपने बर्ड्स को सर्व कर सकते हो बड़े इजीली तरीके से। इसका एक प्रोसीजर है, कितने दिन का है, क्या हिसाब है, क्या नहीं है, वो मैं आपको सारा आगे चल के बताऊँगा। तो ये हमारा जो है ना दाना जो है ना ये सारा अच्छी तरीके से वेट हो गया। तो इसको जो है ना अब मैं डालूँगा एक बास्केट के अंदर। कोई भी आप ले लें, मेरे पास ये क्रेट था एक पुराना सा पड़ा हुआ, मैंने इसके ऊपर जो था ना ये पेपर रख के तोड़ा, जो मेरे दाने का तोड़ा था वेस्ट थी वो मैंने इसके अंदर बिछा लिया। जो था ना इसके अंदर मैंने ये बना रहा हूँ। अब देखते हैं अब इसमें कितनी बनती हैं फ्लाइज। और इसको मैंने कोई वो नहीं रखा, इसको मैंने ओपन ही रखा हुआ है अपने शेड के पास ही, शेड के बाहर ना, यहाँ पर ज़रा मक्खियाँ वगैरह भी छत पे रखा हुआ है, यहाँ पे मक्खियाँ वगैरह का आना जाना होता है। इसको आपने वहाँ रखना है जहाँ पे मक्खियों को ज़्यादा। ये लें भाई, ये एक मक्खी आके बैठ गई है। अब आहिस्ता आहिस्ता बाकी भी आएंगी। वो ये कितनी ज़्यादा आ गई हैं, ये देखें ज़रा ऊपर एज पे बैठ गई हैं। अब ये देख रही हैं कि नीचे कोई ख़तरा तो नहीं है। जैसे इनको फील होगा कि नीचे कोई ख़तरा नहीं है, कोई टैप नहीं है हमारे लिए, ये नीचे आ गई एक मक्खी। ये बहुत स्पीड में आती हैं और बहुत स्पीड में ये अंडे देती हैं, और इतने ज़्यादा अंडे देती हैं आपकी सोच होगी। ये देखें जी मक्खियाँ आना शुरू हो गई हैं गाइस। मैं जूम करके आपको दिखा दूँ, ये नज़र आ रही है आपको। ये लें, ज़रा जूम इन कर लेते हैं, आपको नज़र आएगी। मक्खियाँ काफ़ी ज़्यादा आना शुरू हो गई हैं। अब ये इस पर ले करेंगी। इनकी ये फेवरेट चीज़ है आटा। खुशकी के ऊपर ना बहुत जल्दी अंडे देती हैं, और जो सा ना बहुत जल्दी हैच भी होते हैं अंडे, और वो लार्वा बन जाते हैं बहुत जल्दी। तो आपने बस ये देखना है कि आपकी जो सी जगह हो वहाँ पर एक तो थोड़ी सी लाइट कम आए, इनडायरेक्ट लाइट आए, डायरेक्ट लाइट ना सनलाइट की पड़े, और पानी से बचाना है बारिश वगैरह से, क्योंकि लास्ट टाइम मैंने। अच्छा जी, आज नेक्स्ट डे अब देखते हैं क्या सूरत हाल है इसकी। हमारा कंटेनर पड़ा है,
देखें इसमें क्या चेंजेस आई हैं। कुछ मुझे लग रहा है कि थोड़ी बहुत ना, आई थिंक ये देखो, अरे वाह ये सुंडी पैदा हो गई है। ये देखो, देख रहे हो दोस्तों कितनी जल्दी सुंडी पैदा हो गई है इसमें, ये छोटी छोटी। ये भी चंद दिनों में जो है ना, अरे वाह यहाँ पर भी बहुत सारी हैं। ये देखो नजर आ रही हैं, ये देखो ये देखो, ये छोटी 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 कितनी ज़्यादा पैदा हो गई हैं, ये बड़ी जल्दी पैदा हो गई हैं यार। ये देखो ये भी कितनी ज़्यादा है। चलो जी हमारा तो हो गया काम। अच्छा अब इसको करना क्या, आपने नेक्स्ट डे जो है ना उठा के इसको किसी शेडी एरिया में रखना है। यहाँ पर बारिश शुरू हो गई है अब, तो मैं भी इसको ज़रा अंदर इंडोर में रख दूँगा ताकि इसको धूप वगैरह या बारिश ना पड़े। इसको हमने रख दिया शेडी एरिया में। एक हमने ये किया था, एक और दिखाता हूँ मैं आपको, एक हमने इसमें बनाए थे कल। इसकी भी कल की प्रोग्रेस देख लेते हैं, इसमें क्या चेंजेस आई हैं। कोई इसमें तो मुझे नहीं लग रहा कि आई थिंक कोई